إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها هر قسم کی تعریف و توصیف حمد و ثنا عزت و جلال بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے دین اسلام جیسے نعمت سے ہمیں سرفراز فرمایا اور اس میں ہر اچھے بھلے کی تمیز اللہ نے عطا کی اور سب سے بڑھ کر اللہ نے عقل جیسی نعمت انسان کو عطا کی جس کا کوئی ثانی نہیں ہے بعدہ انگنت درود و سلام ہوں تمام انبیاء علیہ السلام پر خصوصاً نبی آخر الزمان رحمت للعالمین سید المرسلین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی عطا کی گئی شریعت امانت کو اللہ کے بندوں تک کما حق ہو پہنچا دیا. معزز حاضرین, خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن کریم کی ایک آیت کا حصہ آپ کے سامنے پڑھا گیا جس میں اللہ رب العزت نے انسانوں کو باخبر کیا, اس بات سے بتایا اپنی قدرت اور اپنا احسان جو اللہ نے اپنے بندوں پر کیا ہے, اس کے سلسلے میں بندوں کو اس بات کا احساس ہو کہ اللہ کی جو نعمتیں انسان حاصل کر رہا ہے ان کو اگر وہ شمار کرنا چاہے تو نہیں کر سکتا. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اللہ نے فرمایا, اللہ تعالیٰ نے چاہے وہ چھوٹی سی چھوٹی نعمتیں انسان کو عطا کی ہوں ان کو اگر وہ شمار کرنا چاہے, پھر بڑی نعمتیں, اور جیسے اللہ رب العزت نے بہت ساری نعمتوں سے انسان کو نوازا ہے. حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر میں یہ بات کہی کہ دو پہلو ہو سکتے ہیں, ایک یہ کہ اگر انسان شمار کرنا چاہے تو شمار کر ہی نہیں سکتا, کتنے گن سکتا ہے. جیسے اللہ نے فرمایا فی انفسکم افلا تبصرون, تم خود اپنے جسم میں غور و فکر کرو اللہ کی کتنی نعمتیں تمہارے جسم میں اللہ نے عطا کی ہیں. یہاں سے انسان اگر غور کرنا شروع کر دے, تدبر کرنا شروع کر دے تو اسے سمجھ میں آ جائے گا کہ اللہ کی نعمتیں کتنی زیادہ ہیں. اور پھر دوسرا مفہوم, دوسرا پہلو یہ بتاتے ہیں کہ اگر انسان شمار کر بھی لے, ایک تعداد تک وہ پہنچ بھی جائے کہ اتنی نعمتیں اللہ نے مجھ پر کی ہیں, تو ہر نعمت کا وہ شکر ادا نہیں کر سکتا ہے. ایک ایک نعمت کو گنے اور اس کا شکر ادا کرنا چاہے تو بندہ یہ شکر ادا نہیں کر سکتا ہے. یہ مطلب ہے کہ اللہ رب العزت کا حقیقی معنوں میں بندہ شکر ادا نہیں کر سکتا ہے, اس لیے کہ اتنی نعمتیں, بے شمار نعمتیں اللہ تعالیٰ نے بندے کو عطا کی ہیں. اس طرح سے ان نعمتوں کو اہل علم نے دو حصوں میں تقسیم کیا, ایک ظاہری نعمتیں اور دوسری ہیں باطنی. ظاہری یہ کہ جو انسان آسانی سے محسوس کر سکتا ہے, دیکھ سکتا ہے, مشاہدے میں ہے, اس کے علاوہ دوسرے بھی اسے دیکھ کر کے محسوس کر سکتے ہیں کہ یہ نعمت ہے جو اس کے پاس موجود ہے. اور وہیں اس کے بالمقابل باطنی نعمتیں, کچھ ایسی نعمتیں انسان کو اللہ نے عطا کی ہیں لیکن وہ ظاہری نظر نہیں آتی ہیں, محسوس کی جا سکتی ہیں لیکن انسان ان کو کسی کے سامنے ظاہر نہیں کر سکتا یا پھر مشاہدے میں نہیں ہے. اس طریقے سے کچھ نعمتیں ہیں جن کو انسان کو اپنے ہوش و حواس میں رہتے ہوئے ان نعمتوں کا احساس کرنا چاہیے,
कि अल्लाह ने कई ऐसी नेमतें भी अता की हैं जो जाहिरन उसके पास नहीं है, लेकिन वो अपनी मानवियत के एतबार से, फायदे के एतबार से बहुत बड़ी है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने, सही बुखारी की रिवायत है, रावी हदीस इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा बयान करते हैं, नेमतान महबूनुन फीहिमा कसीरुन मिनन नास अस्सिहतु वल फराग, कहते हैं इन्हीं नेमतों में से जिनको इंसान बतौर खास जाहिरी तौर पर देख नहीं पाता लेकिन उसका फायदा बहुत ज्यादा है, उनको महसूस करने की जरूरत है। दो नेमतों का तज़किरा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने किया, अंदाजा लगा सकते हैं कि बतौर खास इन दो नेमतों का जिक्र करना और उनके सिलसिले में ये कहना नेमतान महबूनुन फीहिमा कसीरुन मिनन नास, दो नेमतें हैं जिनके सिलसिले में अक्सर लोग धोखे में पड़े हुए हैं। अस्सेहतु वल फराग, एक है सेहत तंदुरुस्ती और दूसरा है खाली औकात, फ्री टाइम्स। ये दो नेमतें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बतौर खास जिक्र की हैं, तो हम समझ सकते हैं कि ये नेमतें कितनी ज्यादा अहम हैं इंसान की जिंदगी में। इस हदीस के इस कलीमे पर गौर करना जरूरी है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मग़बूनुन फीहिमा कसीरुन मिनन नास, कि अक्सर लोग धोखे में पड़े हुए हैं। अहले इल्म ने, मुहद्दिसीन ने गबन का माना बयान करते हैं कि इंसान कोई एक चीज है जिसे वो, मिसाल के तौर पर एक ताजिर की अगर मिसाल ले ले, तो वो किसी चीज को अच्छी कीमत में बेचकर उसका फायदा और मुनाफा बहुत हासिल कर सकता है, लेकिन बाजार में जाए और उसकी कीमत ही उसे, उसका अंदाजा ही ना हो उस चीज का जो उसके पास मौजूद है, वो कितनी कीमती है, कितनी अहम है, वो जाए और सस्ते दामों में उसे बेच करके आ जाए, तो उसने खुद का धोखा किया। गबन कहते हैं इसी कलीमे को, कहते हैं गबन इसी सिफत और इसी काम को कहते हैं कि इंसान अपने पास बेहतरीन चीज रखने के बावजूद, कीमती चीज सरमाया रखने के बावजूद, उस सिलसिले में उसकी कीमत से उसको वो नावाकिफ हो और उसके सिलसिले में वो कोताही बरते, गफलत का शिकार हो। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की इस हदीस का यह मतलब हुआ कि इंसानों के पास दो अजीम नेमतें हैं, एक सेहत है और फ्री टाइम फारिग औकात, इनके सिलसिले में लोग धोखे में पड़े हुए, खुद को नुकसान पहुंचा रहे हैं इन दोनों नेमतों के सिलसिले में और गफलत का शिकार है। जिस तरीके से इनका फायदा उठाना चाहिए उस तरीके से इंसान इनका फायदा नहीं उठा रहे। पहली नेमत सेहत तंदुरुस्ती, इंसान अच्छी जिंदगी गुजारे, सेहतमंदी की जिंदगी गुजारे, इसके सिलसिले में शरीयत ने इसको बहुत ही काबिल तारीफ करार दिया कि इंसान को सेहत मिल जाए ये बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी दौलत है। हदीस है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मुमिनु अल कवी खैरुन व अहब्बु इला अल्लाह मिन अल मुमिन अल ज़ईफ व फी कुल खैर। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो ताकतवर मोमिन है, सेहतमंद मोमिन है, तवाना मोमिन है, जिस्म के एतबार से, हर एतबार से इंसान जो मजबूत है मोमिन, वो मोमिन उस मोमिन से अफजल है, अल्लाह के यहां महबूब है जो मोमिन तो है लेकिन जिस्मानी एतबार से कमजोर, उसके पास कोई मर्ज हो, किसी ना किसी तरीके से उसके पास कोई ऐब हो, कमजोरी हो, इसके बिलमुकाबिल वो मोमिन जिसको अल्लाह ने पूरी जसामत दी, पूरी सेहत अता की, ये मोमिन अल्लाह के पास बहुत ज्यादा काबिल तारीफ है और अल्लाह को बहुत महबूब है। फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो फी कुल खैर, दोनों में भलाई, किस हिसाब से, ईमान के एतबार से। वो मोमिन जो ताकतवर है उसके पास भी ईमान की दौलत है, और वो मोमिन जो कमजोर है, जिस्मानी एतबार से उतनी ताकत उसके पास नहीं है लेकिन फिर भी ईमान होने की वजह से उसके पास भी भलाई मौजूद है। तो इसका मतलब यह भी निकलता है कि उस जिस्म का कोई फायदा नहीं है जो जाहिरन तवाना हो, बहुत ताकतवर हो, लेकिन ईमान से खाली हो, इताअत और बंदगी से खाली हो, तो अल्लाह के नजदीक वो ताकतवर बंदा जो अपने आप को तो मुसलमान कह रहा है लेकिन अल्लाह के यहां महबूब नहीं हो सकता है, इसलिए कि ताकतवर होने के साथ साथ ईमान शर्त है और ईमान का तकाजा यह है कि अमल भी इंसान की जिंदगी में रहे। ऐसा मोमिन अल्लाह के नजदीक ज्यादा महबूब है। और फिर इसका एक मतलब है, अहले ने भी कहा कि ना सिर्फ जिस्मानी एतबार से बल्कि अकीदे के एतबार से भी मजबूत हो, जिस्मानी एतबार से भी मजबूत हो, नफसानी एतबार से भी मजबूत हो, कि हर ख्याल हर वसवसा उसे परेशान ना कर दे, इस तरीके से वो तवक्कुल के एतबार से अल्लाह रब्बुल इज्जत पर मजबूत भरोसा करे
और ऐसी मजबूती के साथ अल्लाह ताला की इबादत और बंदगी अदा करे। अहले इल्म का मुत्तफ़ा तौर पर ये कलाम है, ये कौल मिलता है, ईमान के बाद सबसे बड़ी दौलत अगर इंसान को अता हुई है तो वो सेहत है। ईमान के बाद सबसे बड़ी दौलत अगर इंसान को अता हुई है तो वो सेहत और तंदुरुस्ती है जो अल्लाह ताला ने अता की है। उमूमन आम जिंदगी में तो इंसान जब खा पी रहा हो, अच्छी जिंदगी गुजार रहा हो, उसे उसकी सेहत और तंदुरुस्ती के अच्छे होने या मुफीद होने का एहसास नहीं होता है। वहीं अगर अचानक किसी मर्ज का शिकार हो जाए, किसी बीमारी में मुब्तला हो जाए, तब एहसास होने लगता है कि सेहतमंदी कितनी ज्यादा अहम है इंसान के लिए। और वहीं अगर एहसास करना है अपने सेहत का और इस नेमत का जो अल्लाह ताला ने अता किया है, तो चले हॉस्पिटल्स का दौरा करते हैं, दवाखानों का दौरा करें, जियारत करें, देखें किस किस तरीके की नई नई बीमारियों में लोग मुब्तला तरसते हैं। और खुसूसन ऐसे लोग जो अल्लाह की इबादत और बंदगी के लिए चाहते हैं कि लंबा रुकू करें, लेकिन कमर में इतना शदीद दर्द है कि रुकू नहीं कर पाते। कितने ऐसे लोग हैं जो अल्लाह के सामने सजदा रेज होकर गिड़गिड़ाए, रोए, अल्लाह को मनाए और सेहत जैसी नेमत को हासिल कर सकें, लेकिन तबीयत ऐसी है, मिजाज ऐसा है कि वो झुक नहीं पाते हैं। कई ऐसे लोग हैं जो खाने पीने को तरस रहे हैं, अगर खाते भी हैं तो फिर उसके खारिज होने निकलने के जरिए बंद हो चुके हैं। और वहीं इसके बिलमुकाबिल बहुत सारी चीजों से जो लोग महरूम हैं, बीमारी में मुब्तला हैं, मुख्तलिफ बीमारियां और हर आए दिन नई नई परेशानियों, नई नई बीमारियां वजूद में आ रही हैं, उन लोग परेशान भी हैं। अब ऐसे वक्त में अगर अल्लाह ने हमें अता की है सेहत, ये नेमत इतनी बड़ी नेमत है कि इसका एहसास हमें होना चाहिए। हम आराम से खा रहे हैं, पी रहे हैं, अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं, आराम से नींद हो जाती है, जो चाहे खा पी सकते हैं, अपनी मनचाही जिंदगी गुजार सकते हैं। अब ऐसे में इसका नतीजा यह होना चाहिए या इसका इस्तेमाल यह होना चाहिए कि वो अल्लाह ताला की अता की गई नेमत पर शुक्रगुजारी के लिए इस जिस्म को लगा दिया जाए, इस सेहत और तंदुरुस्ती को लगा दिया जाए, शुक्राने नेमत के तौर पर अल्लाह ताला की शुक्र अदा करने पर हमने ये फजीलतें सुनी, अल्लाह ताला की जानिब से बड़ा परवाना हमें मालूम है कि लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम अल्लाह का शुक्र अदा करोगे तो अल्लाह ताला नेमतों में इजाफा करेंगे, वलइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद। साथ ही अल्लाह ने फरमाया कि अगर तुम नाशुकरी करो, अल्लाह की अता की गई नेमत को हासिल करने के बावजूद भी उसकी नाकदरी करो, उससे गफलत का शिकार हो जाओ, तो फिर मेरे अजाब के लिए तैयार रहना, मेरे अजाब के लिए तैयार रहना, मेरा अजाब बड़ा सख्त है, मेरी पकड़ बड़ी सख्त है। इसीलिए कहा जाता है, अरबी जो अदीब हैं उनके पास ये मकोला मशहूर है, अस्सेहतु ताजुन अला रुउसिल असिहा ला यराहु इल्ला अल मर्दा, कि ये सेहत ऐसा ताज है जो सिर्फ और सिर्फ बीमारों को नजर आता है। सेहतमंद लोगों के सर पर एक ऐसा सजा हुआ ताज है जो सिर्फ बीमारों को नजर आता है। इंसान जब बीमार हो, खाने पीने की चाहत खत्म हो जाए, या जो चाहता है कर नहीं पाता है, जिस्म में कमजोरी महसूस करने लगता है, तब वो अच्छे सेहतमंद इंसान को देखता है तो उसे एहसास होता है कि मैं किस कदर कमजोर हूं और ये कैसे तवाना और मजबूत हूं, और जल्द से जल्द वो सेहतयाब होने के लिए पूरी कोशिशें करता, इसलिए कि सेहत का एहसास उसे उसकी बीमारी में होने लगता है। मौजूद हाजरीन, सेहत की हिफाजत के लिए ही दीन इस्लाम का अगर हम बगौर मुताला करें तो हमें मालूम होता है कि बुनियादी चीजों में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिस तरीके से तहारत, नजाफत, पाकिजगी का ख्याल किया है, ये सब कुछ हमारी सेहत की हिफाजत के लिए, इबादत के लिए बुनियादी शर्त तहारत को रखा गया। वजह यह है कि इंसान अगर सेहतमंद होगा तो इबादत और बंदगी आराम से कर सकता है, अच्छे तरीके से अल्लाह की इबादत कर सकता है। इसीलिए अब तो हुरो शतरुल ईमान कहकर फजीलत सुनाई गई कि पाकी सफाई आधा ईमान, अन्नज़ाफ़तु निस्फ़ुल ईमान कहा गया। पाकी सफाई का ख्याल अगर इंसान अपनी इंफिरादी जिंदगी में, इज्तिमाई अपने घर में, अपने माशरे में पाकी सफाई का अगर ख्याल कर ले तो इंसान कई बीमारियों से बच सकता है। और वहीं अगर ये बीमारियां, ये गंदगियां अगर आम होने लगे तो कई बीमारियां यहां जन्म लेने लगती है। ये दुनिया ने इसका मुशाहदा भी किया, तजर्बा भी किया, आज सबसे बड़ा मसला ये भी बना हुआ है कि जो वेस्टेज है उनको कैसे खत्म किया जाए और इसकी गलाजत और गंदगी से कैसे बचा जाए।
इब्न अल कय्यिम रहमतुल्लाहि अलैह ने तिब्ब नबवी जो उनकी किताब है उसमें एक नुक्ता अहम लिखा है कि इंसान जो लापरवाही करता है, अपने माशरे को गंदा रखता है, आसपास जो गंदगी होती है, इसका असर सबसे पहले इंसान की बसारत पर होता है, उसकी निगाहों पर होता है। इसलिए कि जब माहौल में वो गंदगी देख रहा होता है, ये अलग है कि फितरी तौर पर उसमें जो नुकसान पहुंचाने वाले जरासीम हैं उनकी वजह से बहुत सारी तबीयत में खराबियां आने लगती हैं, लेकिन इस गंदगी को सिर्फ देखने की वजह से कहते हैं कि इंसान के अंदर ऐसा असर है कि वो उस गंदगी को कबूल कर लेता है और उसकी वजह से उसकी बसारत जो है कमजोर होने लगती है, और फिर कहीं ना कहीं उसकी सेहत में जो चुस्ती है, तंदुरुस्ती है, वो मुतासिर होने लगती है, वहीं से वो कमजोर होने लगता है। इसीलिए शरीयत में अंदाजा लगाएं कि छोटी छोटी चीजों में पाकी सफाई का ख्याल रखने का हुक्म दिया गया। यहां तक कि आप वजू कर रहे हो तो आपके हाथ को धोते हुए उंगलियों के पोरों के दरमियान रगड़ कर धोने का हुक्म दिया गया, और वजू के सिर्फ आजा पर गौर करें, हाथ धोना, कुल्ली करना, नाक में पानी चढ़ा करके उसे झाड़ देना, चेहरा धोना या सर का मसाह, पैरों को धोना, ये जाहिरी आजा है जो इंसान चलते फिरते माहौल में ये बहुत सारे धूल वगैरह से मुतासिर हो जाते हैं। जहां ये इबादत है वहीं सेहत के राज इसमें कई मुजमर हैं, छुपे हुए हैं। और वो वाकिया जो मैंने इससे कबल जिक्र भी किया था कि सऊदी अरब के एक बड़े हॉस्पिटल में जहां पर सिर्फ और सिर्फ जल्दी अमराज में मुबतला लोग इलाज के लिए आते हैं, वहां एक साहब ने अपने आर्टिकल में ये बात लिखी थी कि मैंने उसका दौरा किया और डॉक्टर से जब मशवरा किया, बात की, मैंने देखा कि मरीजों में से अक्सर लोगों की तादाद गैर मुस्लिमों की, गैर मुस्लिम ज्यादा है। मैंने वजह पूछी, क्या वजह है? उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला की नेमत पर शुक्र अदा करना चाहिए मुसलमानों को कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वजू जैसी और पाकीज़गी और तहारत के जो अहकाम अल्लाह ने नाजिल किए, इनकी वजह से इंसान कई बीमारियों से, जल्दी अमराज से इंसान बच जाता है, स्किन डिजीज से इंसान बच जाता है। कहते हैं कि दिन में और रात में 5 वक्त के जो वजू इंसान करता है उसकी वजह से कई बीमारियों से इंसान बच जाता है। और वहीं जो गैर मुस्लिम है, सुबह में 1 मरतबा मुंह धो लिया या फ्रेश होने के लिए 2 मरतबा, ज्यादा से ज्यादा इतना ही है। ये पाबंदी से इबादत के हवाले से हम जो पाकिजगी हासिल कर रहे हैं इसके कई फवायद हमें बताए गए। कहते हैं कि इसी वजह से मुसलमानों की तादाद कम है। अल्लाहु अकबर। ये जब हमें इसकी हिकमत समझ में आती है तो उस इबादत में एक लज्जत भी महसूस हमें करनी चाहिए और बढ़ चढ़ करके इबादत इसको अंजाम देना चाहिए। फिर इस तरह से हम देखें दीन इस्लाम के मिजाज को समझने की जरूरत है कि इस्लाम ने 2 तरीके के वसाइल का जिक्र किया, एक वसाइल विकाइया है और एक वसाइल इलाजिया है। वसाइल विकाइया क्या है? ऐसा नहीं है कि आप सेहतमंद हो और जैसी चाहे जिंदगी गुजारे, जो चाहे मर्जी में आए, खाए पिए, जैसी जिंदगी गुजारे, नहीं। शरीयत ने कहा वसाइल विकाइया यानी बीमारी के आने से पहले पहले आपको कुछ एहतियाती तदाबीर अपनाने चाहिए। एहतियाती तदाबीर वो भी इलाज में शामिल, ये भी इलाज में शामिल। जैसे मिसाल के तौर पर मौसमी तब्दीलियां जो होती हैं, ठंडी आती है मौसम में सरमा के मौके पर, उससे पहले इंसान इंतजाम कर लेता है अपने लिए गर्म कपड़ों का, घर के लिए घर का माहौल बदल देता है, कोशिश करता है कि गर्म रहे ताकि सर्दी उसे लाहिर ना हो। तो इस तरीके से वक्त के आने से पहले पहले, ठंडी के आने से पहले जो इंतजाम इंसान ने किए, ऐसे ही अपनी जिंदगी में रहते हुए शरीयत के अहकाम पर अगर गौर करे, पाबंदियों पर गौर करे, तो उसे समझ में आएगा कि शरीयत ने इंसान को सेहत के एतबार से जो नुकसान पहुंच सकते हैं, जो अज़रार पहुंच सकते हैं, उनसे बचाने के लिए बहुत सारी चीजें बता दी। जिनमें से अगर आम कायदा लें, सलफ सालिहीन कहा करते थे कुलू वश्रबू वला तुसरिफू। इस आयत में कहते हैं कि सेहत के बहुत सारे राज छुपे हुए हैं, सेहत के बहुत सारे राज छुपे हुए हैं, गोया कि सेहत का खजाना है। यह आयत क्या कहा अल्लाह ताला ने? कुलू वश्रबू, खाओ पियो इजाजत है, खाओ पियो इजाजत है, वला तुसरिफू, इसराफ मत करो, यानी खाने में अपनी लिमिट से ज्यादा भी नहीं खाना, पीने की चीजों में भी अपनी लिमिट से ज्यादा नहीं। वला तुसरिफू में यह भी आएगा कि ऐसी बेकार चीजों का इस्तेमाल ना हो जिसकी वजह से इंसान की सेहत मुतासर हो सकती हो। एक अजीम कायदा इस आयत में दिया गया और हदीस जिसमें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया या अय्युहन नास इन्ना अल्लाह तय्यिबुन ला यक़बलु इल्ला तय्यिबा, कि अल्लाह ताला बिल्कुल पाकीज़ा है, अल्लाह की जात बहुत अच्छी है, वो अच्छी चीजों को ही पसंद करता है, अच्छी चीजों को ही तुमसे कबूल करेगा, हलाल चीजों को कबूल करेगा, जायज चीजों को कबूल करेगा। खाने पीने की अशिया में आप देख लें, हलाल चीजें बेशुमार अल्लाह ने अता की हैं, इनके बिल मुकाबिल इंसान
ऐसी चीजों में भी मशगूल है जो उसके लिए मुजीर सेहत, सेहत को नुकसान पहुंचाने वाली चीजें हैं। और वहीं दूसरा वसाइल इलाजिया, यानी अगर कहीं ना कहीं कुछ कोताही के सबब किसी ना किसी नाहिये से मौसम की तब्दीली की वजह से अगर इंसान की तबीयत मुतासिर हो जाती है, बीमारी लाहक हो जाती है, तो शरीयत ने यह भी हुक्म दिया कि इलाज के लिए तदाबीर को अपनाए, इलाज करे। क्योंकि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आसमान से कोई ऐसी बीमारी नाजिल नहीं की कि जिसकी दवा ना हो, यानी हर बीमारी की अल्लाह ताला ने दवा नाजिल की, हर बीमारी की दवा, लेकिन बहुत कम लोग उसको जान पाते हैं। और फिर हम जानते हैं कि इस्तेमाल करने वाली चीजों में से कुलुंजी के सिलसिले में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल हब्बतुस सौदा शिफाउन लिकुल्ली दा इल्ला अल मौत, मौत के अलावा हर चीज के लिए शिफा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने काले दानों कुलुंजी के सिलसिले में बता दिया। तो हम समझ सकते हैं कि इतने बारीक दानों में हर चीज के लिए शिफा अगर है, तो बहुत सारी ऐसी चीजें भी अल्लाह ताला ने फ्रूट्स की शक्ल में, फलों की शक्ल में और खानों को गिजा की शक्ल में बहुत सारी चीजें इंसान को अता की हैं, जिनका इस्तेमाल करके अपने रूटीन को बेहतरीन बनाकर इंसान अपने डाइट के सिस्टम को बनाकर अपनी सेहत को बेहतरीन बना सकता है। और ये इलाजिया वसाइल इलाजिया, बीमारी आने के बाद डॉक्टर जो एहतियात के लिए कहता है, परहेज के लिए कहता है, ये वही है कि इंसान एहतियात भी बरते। ऐसा नहीं है कि जो होगा देखा जाएगा, इंसान जानता है, मैं हलाल चीजों की बात कर रहा हूं, कि इंसान जानता है कि उसे किसी चीज के इस्तेमाल से सर्दी हो जाती है, बुखार आ जाता है, अगर वो गर्म कपड़े ना पहने और हवा में निकल जाए तो हो सकता है कि सर दर्द का शिकार हो जाए। ये जानते हुए अगर वो ये कह दे कि देखेंगे जो होगा, खा लेंगे, पी लेंगे, इस्तेमाल कर लेंगे, उसके बाद देखा जाएगा, ये गफलत है, ये लापरवाही है, ये सेहत के सिलसिले में जो अमानत अल्लाह ने अता की उसमें खयानत है। कभी कभार हलाल चीजों को भी वसाइल के तौर पर, वसाइल इलाजिया या वसाइल वताइया के तौर पर इंसान को इन चीजों से बचना चाहिए। अपनी सेहत को अच्छी रखने की जरूरत है, और जब सेहत अच्छी होगी इंसान बहुत सारे अच्छे काम कर सकता है। इसी तरीके से हम देखें इस्लाम का एक और भी कायदा, बड़ा कायदा है, ला दरारा वला दिरार, ना नुकसान उठाना है ना ही किसी को नुकसान देना है, ना नुकसान उठाना है खुद ना किसी को नुकसान पहुंचाना है। अब इस कायदे को सामने रखकर हम देखें, शरीयत में जहां बहुत सारी चीजें हलाल हैं, वहीं अल्लाह ने हराम चीजें भी कर दी हैं, और लोग जानते भी हैं ये हराम है, लेकिन इस्तेमाल में खाने पीने की चीजों में हराम ना भी हो, अगर मुबाह भी हो, लेकिन सेहत को नुकसान पहुंचाने वाली हैं, आज अक्सरियत देखें। मिसाल के तौर पर अगर बात करें तो जंक फूड वगैरह की बात, चाइनीज फूड्स वगैरह, मैं इनकी बिल्कुल मजम्मत भी नहीं कर रहा हूं। कभी आप अगर इसके टेस्ट के लिए खा पी रहे हैं तो पता नहीं उसकी कितनी, इसका फायदा होगा कितना नुकसान, ये आप अपने तजुर्बे में देख सकते हैं। लेकिन आज खाने के टाइम में जब इंसान का मैदा खाना पूछ रहा हो, ऐसे वक्त में वो ऐसी चीजें उसमें दाखिल करें जो उसके लिए नुकसान पहुंचाती हो, कोल्ड ड्रिंक्स की शक्ल में हो, या ऐसे ये फास्ट फूड वगैरह जितने भी हैं या जंक फूड जितने भी हैं, इन सबको आप देख लें, तहकीक करके देखें, इन चीजों में नुकसान वाली चीजें बहुत ज्यादा है, नुकसान वाली चीजों का की मकदार बहुत ज्यादा है। तो हम यहां अपने मजे के लिए इन चीजों को इस्तेमाल तो कर रहे हैं, लेकिन हम अपने नुकसान, अपनी सेहत के साथ धोखा कर रहे हैं, अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे हैं। फिर क्या होगा, अमराज बढ़ जाएंगे, शिकायतें बढ़ जाएंगी, सेहतमंदी खराब हो रही है। और फिर ये ज्यादा चीजें नौजवानों में और बच्चों में अगर देखा जाए तो बहुत सारी ऐसी चीजें आज मार्केट में मशहूर हो चुकी हैं जिनको खाते पीते लोग थोड़ा भी एहतियात नहीं बरतते, देखते नहीं है, ना खाने से कुछ नहीं होगा लेकिन खाने से नुकसान जरूर होता है। इससे बचने की जरूरत है, अपने आप को बचाने की जरूरत है, घर के माहौल को बनाने की जरूरत है। हाँ, वही उसकी जगह पर आप अच्छी चीजों में अपना पैसा सर्व कीजिए, अच्छी चीजों को इस्तेमाल करें, अपनी सेहत को बेहतर बनाएं, ये नेमत है अल्लाह ताला की, इसकी नाकदरी नहीं होनी चाहिए। और फिर अगर बात करते हैं हराम चीजों की, तो फिर बीड़ी, सिगरेट नोशी, शराब नोशी, ये तमाम चीजें ऐसी हैं कि जिनकी वजह से इंसान अपने आप को नुकसान पहुंचा रहा है, अपने आप को धोखा दे रहा है। एक वक्त था जब कोई अगर धुआं फूंकता हो तो माशरे में उसे खराब आदमी समझा जाता था, अखलाक से गिरा हुआ इंसान समझा जाता था। आज ये मिजाज चलते चलते इतना आम हो चुका है कि पब्लिक प्लेस में, जहां पर हुकूमती तौर पर भी इसको बैन किया गया है, लेकिन खड़े होकर इंसान आराम से पूरा धुआं फूंक देता है। अब हम जानते हैं कि जहां वो खुद अपने आप को नुकसान पहुंचा रहा है, अपने आसपास में जो माहौल में लोग हैं, माशरे में लोग बसते हैं, उनको भी नुकसान पहुंचाता है। इससे बढ़कर एक मुसलमान की अगर बात करें तो जो बदबू
या धुआं अपने घर में छोड़ने को नापसंद करता है, माशरे में फैला करके लोगों को नुकसान भी पहुंचा रहा है। वो तो आपके अजीज हैं ही, माशरे में रहने वाले लोगों का क्या कसूर है? पब्लिक प्लेस तो छोड़े, सवारियों पर बैठ करके लोग फूंक रहे होते हैं, पीछे कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, वो उड़ करके उसके जर्रात दूसरों तक पहुंच भी जाते हैं। उसमें जिसमें चिंगारी होती है कभी कभी दूसरों को नुकसान पहुंचाती है, किसी के चेहरे पर लग गई। एक दो दफा इसका सबका खुद हमसे हुआ, बताना पड़ा कि भाई आप रोड पर जा रहे हो, पीछे भी लोग आ रहे हैं आपके, ऐसे स्टाइल में या फिर इस तरीके से कि जैसे उनको एहसास ही नहीं है किसी का। ये बदअखलाकी की इंतहा है, जहां इंसान अपने आप को नहीं पहचान रहा है। बदअखलाकी बदतमीजी करते हुए वो फैशन अगर उसको नाम दे दे, स्टाइल का नाम दे दे, तो कौन सी अकलमंदी है ये? तो बहरहाल बताने का मकसद ये है कि जब एक इंसान अपने घर में इसको खत्म करने के लिए बहुत अच्छी चीजें इस्तेमाल करके, खुशबू वगैरह इस्तेमाल करके जब घर में चला जाता है, ऐसी बदबू जो घर वालों को सुंघाना इसे पसंद नहीं है, वो अल्लाह के घर में आकर के इंसान उसी बदबू के साथ खड़ा होता है, अल्लाह के फरिश्ते उसके साथ। अल्लाह अकबर, समझने की जरूरत है। ये नुकसान पहुंचाने वाली चीजें हैं, इसके बिलमुकाबिल बहुत सारी चीजें अल्लाह ताला ने हलाल दी हैं। फ्रूट्स का इस्तेमाल, ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल, बहुत सारी मुफीद चीजें हैं जिनको इस्तेमाल करके इंसान अपनी सेहत को बना सकता है। दुनिया ने बता दिया ये टेंशन खत्म करने वाली चीज है, तो इस्तेमाल करने लग जाते हैं। दुनिया के पीछे जाएंगे तो ये जहन्नम तक ले जाएगी, जहन्नम के गड़े में गिरा करके दम लेगी अगर दुनिया का मामला ले। और अगर किसी मशहूर शख्सियत ने उसका इस्तेमाल कर लेने से उसके हलाल होने का जवाब नहीं मिलता है। कोई अगर उसको स्टाइल से पी रहा है, इस्तेमाल कर रहा है, तो वो हलाल है, सेहतमंद है, इसकी दलील नहीं है। ये फिर सिर्फ देखा देखी ही है, और फिर उसका नुकसान खुद आप भुगतेंगे, कल को वो नहीं आएगा आपके सेहत और इलाज के लिए। तो बहरे सूरत ये बहुत सारी चीजें हैं जिसको इंसान को समझने की जरूरत है। फिर इस तरह से दूसरी नेमत जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बताई, अल फराग, खाली टाइम, फ्री टाइम जो इंसान की जिंदगी में मिलता है, वो एक अजीम और कीमती सरमाया है जो अल्लाह ताला ने इंसान को अता किया। लेकिन उसी कदर बहुत आसानी से इंसान इसको जाया कर रहा है। फ्री टाइम को जितनी ज्यादा ये कीमती है, कीमती सरमाया है, उसी कदर इसमें गफलत का शिकार इंसान है। सबसे पहले जानते हैं कि असबाब क्या है, इंसान अपने वक्त को जाया क्यों करता है, ये अगर जान ले तो बात समझ में आएगी कि कितना कीमती है। सबसे पहली चीज ये कि उसकी कदर और कीमत से अनजान है, इंसान वक्त की कदर और कीमत से अनजान है, बेखबर है। दूसरा ये कि दुनिया के खत्म होने का ख्याल उसके जहन से खत्म हो चुका है, वो हमेशा की जिंदगी समझ करके जैसे चाहे अपनी मनचाही जिंदगी गुजार रहा है। और तीसरी बात ये कि अच्छे आमाल और अच्छे कामों के फवायद से वो बेखबर है। जो वक्त मिला कोई अच्छा काम कर ले, नेकी कर ले, इसका फायदा उसके दुनिया में भी मिलेगा, आखिरत में भी मिलेगा, इससे वो बेखबर होने की वजह से अपने वक्त की नाकदरी कर रहा है। फिर उसके बाद इंसान बड़ी बड़ी उम्मीदें लगाए रखता है, बड़ी बड़ी मंसूबे उसके होते हैं, और वहीं अपनी सेहत और अपने खाली वक्त से धोखा भी खा जाता है। ये सोचता है कि मेरी सेहत हमेशा ऐसी रहेगी, मुझे और वक्त मिल सकता है, लेकिन ये धोखा है, ये महज धोखा है। हर आने वाले लम्हे में क्या तब्दीली होगी, इंसान इससे नावाकिफ, क्या फर्क आएगा उसकी जिंदगी में, इससे नावाकिफ है। कब मौत वाकई होगी, मौत से भी अनजान, आखिरत की फिक्र से अनजान, हिसाब व किताब से अनजान है। सवाल होने वाला है कल कयामत के दिन, तुम्हारी उम्र तुमने कहां गुजारी, ये उम्र ये वक्त ही है, ये उम्र जो हमने अल्लाह ने हमें अता की है, ये वक्त ही है जिसके बारे में सवाल करने वाला है अल्लाह ताला। फिर इस तरीके से बुरी सोहबतों का असर ये है कि जिनको वक्त का कोई कीमत नहीं मालूम, जिन लोगों को, उनके साथ रह करके ये इंसान बेगाफिल हो जाता है। ऐसे लोग जो बेकार की गपशप में घंटों गुजार देते हैं, घंटों गुजार देते हैं, ना दुनिया बनाते हैं ना आखिरत बना पाते हैं, वक्त की नाकदरी इस तरीके से भी हो जाती है। मौजूद हाजरीन, वक्त के जाय करने के या इस्तेमाल करने के सिलसिले में लोगों की तीन किस्में हैं। एक ये वो लोग जो सिर्फ दुनिया का फायदा इसमें हासिल कर रहे हैं, वक्त जिनको मिला वो वक्त का फायदा उठा करके सिर्फ अपनी दुनिया उन्होंने बना ली। और दूसरी किस्म वो है जो दुनिया और आखिरत दोनों में है, लेकिन कभी किसी का पहलू दुनिया की तरफ ज्यादा हो जाता है और कभी किसी शख्स का आखिरत की तरफ, जो अपने वक्त को आखिरत के लिए ज्यादा लगाता है। और तीसरे वो लोग हैं जिनको वक्त तो वक्त मिल रहा है, वक्त ही वक्त है जिंदगी में, लेकिन वो ऐसी चीजों में मशगूल हैं जिसमें ना वो दीन बना पा रहे हैं ना अपनी दुनिया बना पा रहे हैं, बेकार वक्त जाया कर रहे हैं। इसीलिए इब्नुल जौज़ी रहमतुल्लाहि अलैह ने अपने बच्चे को नसीहत करते हुए बात कही थी कि बेटा हमेशा अपने आप से चौकन्ना रहो, अपने आप को फायदा पहुंचाने के लिए हमेशा तैयार रहो। कहते हैं जो वक्त गुजर गया जिसमें जिसका तुमने सही इस्तेमाल नहीं किया, उस पर अफसोस तुम्हें करना चाहिए, अफसोस करना चाहिए,
क्योंकि तुमने कुछ वक्त जाया किया जो तुम्हें अता हुआ था। फिर कहते हैं अपनी जिंदगी का जो पौधा तुम्हें अल्लाह ने अता किया है, जब तक वो ताजा है उसको पानी देते रहो, वक्त है उसका इस्तेमाल करते रहो। ऐसा ना हो कि वो ये वक्त गुजर जाए, जैसे एक पौधा है मुरझा जाए, उसके बाद आप पानी चाहें जितनी मिकदार में उसे दे दें, वो फिर से नशोनुमा नहीं पा सकता है, फिर से उसे जिंदगी नहीं मिल सकती है। बिल्कुल वही बात, गया वक्त फिर हाथ आता नहीं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसीलिए इस वक्त की अहमियत कदर कीमत को बताते हुए बताया कि लोग इसके सिलसिले में बहुत ज्यादा गफलत का शिकार हैं। और फिर अरबी जबान में मकोला भी मशहूर है, अल वक्तु कसैफ इल्लम तख्ताहु यक्तरुका, कि ये वक्त एक तलवार की तरह है, वक्त तलवार की तरह है, तुम अगर उसे काटो तो काट सकते हो, अगर तुमने उसे नहीं काटा वो तुम्हें काट देगा, वो तुम्हें काट देगा। इस हिसाब से हम समझ सकते हैं कि मौजूद हाजरीन ये दोनों चीजें जो अल्लाह के नबी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें अता की हैं, ये बड़ी अजीम नेमतें हैं। सेहत और तंदुरुस्ती और फारिग औकात जो हमारी पूरी जिंदगी को निचोड़ने वाली बड़ी नेमतें हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इनकी कदर और कीमत हमें बताई और बताया कि इसके सिलसिले में जितनी ये बड़ी नेमतें हैं उतनी ही उसी कदर इसमें गफलत का शिकार लोग हैं। इस सिलसिले में तवज्जो देने की जरूरत है, अपने आप को बनाने की जरूरत है, दुनिया के लिए, आखिरत के लिए, अपनों के लिए, अपने आप को नुकसान पहुंचा करके अगर हम अल्लाह ताला की इस अता की गई नेमत में खयानत करें तो इसके बारे में भी सवाल होने वाला है। इस सवाल के लिए हमें तैयार होना है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को जब तक जिंदा रखे इस्लाम पर, ईमान पर, अकीदे तौहीद पर बाकी रखे। अल्लाह ताला सेहत और तंदुरुस्ती की जिंदगी के साथ साथ नेकियों और खैर के कामों में आगे बढ़ने की तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह जब खातिमा हो उसने खातिमा नसीब करे। इंतकाल के बाद अल्लाह ताला हम तमाम को अजाब कब्र से, अजाब जहन्नम से नजात देकर हमारा ठिकाना जन्नतुल फिरदौस फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला जो भी बीमार हैं उनकी बीमारी को शिफायाबी में तब्दील फरमा। अल्लाह ताला जो भी परेशान हाल है उनकी परेशानियों को आसानी में बदल दे। जो लोग भी कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं उनके कर्ज के अदायगी के असबाब अल्लाह मुहैया फरमा। अल्लाह ताला हमें हर वक्त में नेकी की, अच्छे आमाल की तौफीक इनायत फरमा। और आज बिलखसूस जो बातें हमने सुनी सेहत और खाली औकात के सिलसिले में, इस सिलसिले में तवज्जो देकर अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने की अल्लाह तौफीक इनायत फरमा, आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।